फाइनली फ्रेंड्स, ये है रॉयल एनफील्ड की बुलेट एक स्टैंडर्ड। और ये भाई आए हैं अपनी बुलेट लेके और अभी देख रहे हो बीड़ी का छुट्टा मार रहे हैं। धुआं दिख रहा होगा। भाई किक मारना गाड़ी में। अभी रात के बज रहे हैं 9। किक मारो। देख रहे हो फुस फुस की एक आवाज़ आ रही होगी। और पता है आपको ध्यान से दिखाऊं, यहाँ से जो कार्बोरेटर की एल्बो होती है ना, ये फट चुकी है।